क्या आपको रात में नींद में स्नोरिंग होती है? अगर स्नोरिंग होती है तो ये अर्ली इंडिकेशन है कोई लंग्स का बीमारी होने का। अगर स्नोरिंग बहुत हो रही है या विटनेस हो रही है, अपने पार्टनर या घर के किसी को पता चल रहा है कि आप बहुत ज़्यादा स्नोर करते हैं, जिसके वजह से आपकी स्लीप साइकिल पूरी नहीं होती है, तो आपको तुरंत ही स्लीप स्पेशलिस्ट को मिलना ज़रूरी है। इसकी जानकारी होना ज़रूरी है कि स्नोरिंग ये नॉर्मल होने के अलावा किसी बीमारी की अर्ली साइंस एंड सिम्टम्स हो सकती है। धन्यवाद।